अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त खैर आफियत होंगे। मोहम्मद यूसुफ से बात करूँ बिस्मिल्लाह गोट फार्म और डेरा गादी खां से। सबसे पहले मैं अपने भाइयों का दोस्तों का दिल से शुक्र अदा करना चाहता हूँ जो मेरे दोस्त मेरे भाई मेरी वीडियो दिलचस्पी से देखते हैं। आज मेरे दोस्त अल्हम्दुलिल्लाह छोटी मेरी गुजारिश है, आपने वीडियो शुरू से रखना एंड तक आपने लाजम देखनी हुई, क्योंकि मैं आपको एक अच्छा रेवड़ मैं आपको दिखा रहा हूँ। बहुत ही ज़बरदस्त VIP आउट क्लास मैं आपको ब्रीड दिखाने लगा हूँ। इंशाल्लाह ये ब्रीड आप देख के आपका दिल भी खुश हो जाएगा। अगर मेरे भाई आपने हमारा यूट्यूब चैनल बिस्मिल्लाह गोट फार्म सब्सक्राइब नहीं किया हुआ चैनल, आप हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें, साथ ही घंटे के निशान को प्रेस करें। जिम्मेदार वीडियो मैं अपने दोस्तों को भाइयों को दिलचस्पी से दिखाता रहूँ। मेरे दोस्त आज मैंने आपको बहुत एक छोटी लाट अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपको दिखा रहा हूँ। इंशाल्लाह ये लाट आपके मतलब की इंशाल्लाह ये लाट आपको दिखा रहा हूँ। और वीडियो शुरू से रखना एंड तक आपने लाजमी देखनी होगी, क्योंकि मैं आपको इसकी पूरी जानकारी आपको डिटेल के हवाले से आपसे बात करता हूँ। इंशाल्लाह बहुत ही आपको अच्छी इन्फॉर्मेशन बताने लगा हूँ। और एक एक बकरी भी मैं आपको अलग अकेले करके भी आपको दिखाऊँगा, क्योंकि उसका मकसद होता है इसमें जानवर जो है वो सही तरह से कम फार्म और नज़र आ जाते हैं। इसमें मेरे दोस्त मैं आपको जो तादाद में आप नस्लें जो आपको दिखा रहा हूँ ना, वो मैं आपको बताता हूँ तादाद में कितनी है और नस्ल कौन कौन सी है, सारे जानकारी आपको बताने लगा हूँ। मेरे दोस्त इसमें तादाद के हिसाब से मैं आपको जानवर दिखा रहा हूँ। ये 10 बकरियों की लाट है, 10 की लाट है अल्हम्दुलिल्लाह। इसमें नस्लें कौन सी आ रही है, अबलाक आ रही है और शेरा प्रिंट आ रही है, कमोरी आ रही है, राजमपुरी आ रही है। इसमें मेरे भाई 4 नस्ल मैंने आपको दिखा दिए हैं। और सब के सब बकरियां जो है ना मेरे प्रेग्नेंट गब्बन और तैयार बकरियां, और कम से कम 3 महीने और ज़्यादा से ज़्यादा 4 महीने की है प्रेग्नेंट बकरियां हैं। हर बकरी अल्हम्दुलिल्लाह एक से बढ़ कर है कि बकरी का पहला सुबह दूसरा सुबह कोई इसमें बूढ़ी बकरी नहीं है, एक से बढ़ कर एक बकरी अल्हम्दुलिल्लाह VIP बकरी मैं आपको दिखा रहा हूँ। इंशाल्लाह जो मेरा दोस्त और अच्छी फार्मिंग अच्छी चीज़ लेना चाहते हैं ना, वो मेरे साथ रब्ता करें। बिस्मिल्लाह फार्म पे आप आएँ, इंशाल्लाह सस्ती खरीदारी करें, सस्ती घर तक जिम्मेवारी के साथ आप बकरियाँ लेके जाएँ, बहुत मुनासिब। और मेरे दोस्त बकरियाँ आप देख लेना, मैं आपको 2 दिन का आपको टाइम दे रहा हूँ। नपुआ के दिखा यार, 2 दिन के अंदर ही अंदर आप आ जाएं मेरे भाई, 2 दिन के अंदर ही अंदर आप सस्ती खरीदारी कर लें। और माशाल्लाह चीज़ें आप ये देख लेना, और ये देखना है इडवाल, और ये देखना मैं आपको नपुआ के दिखा रहा हूँ जिसकी डेट बिल्कुल ही करीब है। अबलग बकरी है, आप ये देख लेना, और इनके बिल्कुल डेट करीब है मेरे भाई बच्चे देने के लिए। आप इनका हमाना देख लेना माशाल्लाह। और ये आप इनका हमाना, इतना हमारे बड़े वाले कोई भी आदमी आपको बकरियां नहीं दिखाता, ना किसी के पास ऐसी बकरियां होती हैं, क्योंकि मैं आपको बहुत ही मुनासिब और अच्छी चीज़ आपको देना चाहता हूँ। काफ़ी दोस्तों की रिक्वेस्ट है यार, और ये सब भाई हमें अच्छी क्वालिटी वाले आप बकरियाँ दिखाएँ। मेरे दोस्त आल पूरा पाकिस्तान मेरी कार्गो सरस मजीद, मैं कार्गो करने के लिए तैयार हूँ। खुद आना चाहें अच्छी बात है, मोस्ट वेलकम, खुद भी आप आ सकते हैं। और लोकेशन मेरी डेरा गादी खान है, जामपुर रोड पोलशिरा, बिस्मिल्लाह गोट फार्म। ये लोकेशन है, मेरे ऊपर मेरे नंबर मौजूद है स्क्रीन को, आप इन नंबर पर कॉल और व्हाट्सअप करें, हमारे बिस्मिल्लाह गोट फार्म का विजिट करें। और बाकी मेरे दोस्त चीज़ें आपके सामने हैं, और नपवा के मैं आपको दिखा रहा हूँ। जो आपको इसमें पसंद है ना, आप उनका स्क्रीनशॉट लेके सेंड करना, फिर मैं आपको उनकी अलग से भी प्राइस आपको बता दूँगा। और इस बकरी का पहला सुबह दूसरा सुबह, इस बकरी का भी जो ब्राउन वाली मैं आपको दिखा रहा हूँ ना, इसका भी दूसरा सुबह है, और ये इसकी डेट भी करीब है बच्चे देने के लिए। बाकी ये भी देखें प्रेग्नेंट बकरी प्रेग्नेंट गब्बन, और इसकी डेट भी करीब है, और हमारा निका। और ये देख लेना मेरे भाई माशाल्लाह, ये देखना ऐसी बकरियाँ मेरे, मैं आपको 7-8 हज़ार रुपये आपको सस्ती देने वाला हूँ। पाकिस्तान के जितने भी गोट फार्म है ना, मेरा 7 तो 8 हज़ार फी पर पीस पीछे मैं आपको सस्ता रेट आपको देता रहता हूँ। आप ये बकरी देखना माशाल्लाह जवाब क्वालिटी की बकरियाँ, आप ये देखना VIP आउट क्लास में आपको ब्रीड दिखा रहा हूँ मेरे भैया अल्हम्दुलिल्लाह। ये भी मैं आपको नपवा के दिखवा रहा हूँ। इसका मकसद होता है इसमें जानवर जो है ना सही तरह से कम फार्म और नज़र आ जाते हैं। ये भी और शेरा प्रिंट में आ रही है, और 3 कलर में आ रही है, और फौजी कलर है, और ब्लैक है, वाइट है। अल्हम्दुलिल्लाह 3-3 4-4 कलर में है बकरी, एक आ रही है, बहुत ही ज़बरदस्त। आप ये भी देखना, और ये ब्लैक में आ रही है माशाल्लाह। चीज़ है मेरे भाई आप देखना लाजवाब क्वालिटी की बकरी है। ऐसी बकरियां अगर सस्ती लेना चाहते हैं ना, डेरा गादी खान बिस्मिल्लाह फार्म पे आप आ जाए। अल्हम्दुलिल्लाह विरासत से काम करें, हमारे पास हर किस्म के अल्हम्दुलिल्लाह हर तादाद के बकरियां हमारे पास मौजूद हैं छोड़े। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह ज़बरदस्त है, जितना भी आपको बकरियां चाहिए, 10 चाहिए, 20 चाहिए, 50 चाहिए, 100 चाहिए, आपको आराम से आपको बकरियां मिल सकती हैं।
बाकी चीज़ें आप देख लेना। अगर इससे अलावा किसी भी नस्ल के लिए आपको जानवर चाहिए 2022 की कुर्बानी के लिए, बकरे भी चाहिए, बकरे भी खसी बकरा वो भी आपको मिलेगा। एक से बढ़कर एक आपको बकरियां दिखा रहा हूँ। और मेरे भाई इसमें जो भी आपको पसंद आया उनका स्क्रीनशॉट लेके आपको सेंड करना, आपने सेंड करना है मुझे, फिर मैं आपको उनकी प्राइस भी बता दूँगा। ऑल पूरे पाकिस्तान में मेरी कार्गो सरस से मौजूद है। मैं कार्गो करने के लिए तैयार हूँ। खुद आना चाहे अच्छी बात है, खुद भी आप आ सकते हैं। ये भी आप बकरी देखना ब्राउन वाली, माशाल्लाह आप बहुत ही ज़बरदस्त अल्हम्दुलिल्लाह बकरी। आप इनका हमाना देखना और ये आप इनका हमाना देखना भाई, इतना बड़े हमाने वाली बकरी। अगर आपको सख्त एक दूध की ज़रूरत है ना, आपके आराम से आपके घर का ये दूध आराम से ये पूरा करेंगे। और 3 लीटर 4 लीटर आपको ना घर में दूध आपको आराम से आपको देंगी ये बकरी। हर बकरी अल्हम्दुलिल्लाह नौजवान और जंग बकरी है। बकरी का पहला सुआ दूसरा सुआ कोई इसमें बूढ़ी बकरी नहीं है। और सब अल्हम्दुलिल्लाह तमाम की तमाम अच्छी क्वालिटी वाली बकरी हैं। और ऐसी बकरी मेरे दोस्त अगर अच्छी लाट आप लेना चाहते हैं डेरा गाजी खां में आप आ जाएं, सस्ते खरीदारी करें मेरे दोस्त। जितना पहले मैं आपको ऑलरेडी आपको जानवर दिखा चुका हूँ, वो आप दोस्तों की सपोर्ट के साथ मेरे तमाम के तमाम भी जानवर सेल हो गए। दूर से भी जो बना रहा हूँ, दूर से भी जो बनाने का मकसद होता है इसमें जानवर जो है ना सही तरह से मेरे भाई एक कम फार्म और नज़र आ जाते हैं। बाकी लेना देना नसीब मुकद्दर की बात होती है। जो बात करें सीधी सादी करें और सही तरह से वीडियो बना के दिखाएं, इंशाल्लाह उसमें जानवर जो है सही तरह से कंफर्म और नज़र आ जाता है। बाकी मेरे दोस्त और मैं आपको इस वजह से छोटी लाट दिखाई ना, क्योंकि काफ़ी दोस्तों को रिक्वेस्ट है यार यूसुफ में की छोटी 10-12 जानवर की हमें लाट हमें दिखाएं। आज मेरे दोस्त मैं आपको अच्छी लाट मैंने आपको बना के दिखा दिया। इंशाल्लाह ये लाट की लाट ये आपको पसंद आएगी। आल पूरे पाकिस्तान मेरे कार्गो सरस से मौजूद है। मैं कार्गो करने के लिए तैयार हूँ। खुद आना चाहते हैं अच्छी बात है, खुद भी आप आ सकते हैं। अगर कहते हैं मेरे दोस्त कार्गो भेज दें, कार्गो भी मैं आपको भेज दूंगा। कार्गो के लिए यही सीन होगा, आप मुझे पहले पेमेंट आप मुझे क्लियर करेंगे, फिर मैं आपको कार्गो भेजूंगा। अगर खुद आना चाहते हैं ज़्यादा बेहतर वही है, खुद आ जाए। अगर बयाना वगैरह लगवाना चाहते हैं मुझे बयाना लगवा देना, बाकी पेमेंट आप यहाँ पे करके आप कर लेना, कोई मुश्किल नहीं है। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह बकरी इसमें एक से बढ़ कर है। अगर लाट के हिसाब से बहुत ही मुनासिब आप लेना चाहते हैं आप हमसे लाजमी रब्ता करना। और मेरे वैसे पाकिस्तान के जितने भी गोट फार्म हैं जहाँ मंडी वगैरह हैं, मेरा 4000-5000 आपको सस्ता मैं आपको रेट दे देता हूँ। वैसे जहाँ भी आपका दिल मुतमैन है आप वहाँ से ख़रीदारी कर लेना। जब मेरे पास आप आएँगे ना यकीनन आपको किसी गोट फार्म की आपको जाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। बाकी मेरे भाई आपको इनका रेट वगैरह बताता हूँ। रेट जो होगा बहुत मुनासिब होगा, लेना देना नसीब मुकद्दर की बात हो। रेट बताऊँगा ना, फाइनल रेट होगा, एक रेट होगा, उसमें कमी पेशी मैं बिल्कुल रखता भी नहीं हूँ, गुंजाइश नहीं होती। इनका जो रेट है मेरे भाई मैं आपको बता रहा हूँ, सिर्फ आपको बहुत मुनासिब देने वाला हूँ, सिर्फ 35,000 के हिसाब से। मेरे भाई पूरा नेट घूम लें आप, पूरा मीडिया घूम लें, आपको 35,000 के हिसाब से ऐसी बड़ी बकरियाँ परनेट गब्बन बकरियाँ आपको 35,000 के हिसाब से कोई भी नहीं देगा। जो दोस्त लेना चाहते हैं हमसे रब्ता करें। और ठीक है मेरे भाई, मैंने सारी इन्फॉर्मेशन जानकारी आपको डिटेल के साथ आपको मैंने बता दिया है। आपने हमारा यूट्यूब चैनल बिस्मिल्लाह गो फार्म सब्सक्राइब नहीं किया, वो आप सब्सक्राइब करें, साथ ही घंटी निशान को प्रेस करें। जिम्मेदार भी जो मैं अपने दोस्तों को दिलचस्पी से दिखाता रहूँ। ठीक है मेरे दोस्त, और आप हमें देंगे इजाज़त। ओके, अल्लाह हाफिज़।